हेलो एक्सक्यूज मैम, ये गेट नंबर 3 का है? इधर से आप सीधा जाओगे ना, देन लेफ्ट टर्न करके सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर, देन मेट्रो के अंदर एंटर कर देना तो दिख जाएगा आपको। अच्छा, मतलब वॉकिंग डिस्टेंस है ना? हाँ हाँ, वॉकिंग डिस्टेंस है। ओके। एक्चुअली हम प्रैंक वीडियो शूट कर रहे थे, कैमरे की तरफ हाई कर दो। ओके हेलो। एक्सक्यूज मैम, यार बता दोगे एक्चुअली वॉशरूम कहाँ पर है? मुझे ना फ्रेश होना है, थोड़ा अजीब सा हो रहा है। भैया यहाँ से स्ट्रेट जाके लेफ्ट, यहाँ से स्ट्रेट जाके लेफ्ट, स्ट्रेट जाके लेफ्ट। जल्दी जाओ। जल्दी जल्दी। थैंक यू। एक्चुअली पता है क्या है? मैं एक वीडियो शूट कर रहा था, वो लगा कैमरा से आए। हेलो एक्सक्यूज मैम, ये एक्चुअली वॉशरूम किस तरफ है यार? आई डोंट नो। बता दो यार, बहुत ज़्यादा मतलब दोनों मारे हुए हैं। स्ट्रेट जा करके लेफ्ट चली जाइएगा। पक्का? वहाँ इन्हें बना दिया, मैं 2 घंटे से घूम रहा हूँ, वॉशरूम नहीं मिल रहा मेरे को। आपको मिल जाएगा। पक्का? एक्चुअली वीडियो शूट कर रहे, कैमरे की तरफ हाई कर दो। हाय मैम, व्हाट्स योर नेम? मैम कोमल जी, यार यहाँ पे वॉशरूम वगैरह कहाँ पर बताओगे? ज़्यादा दूर तो नहीं है ना, क्योंकि मेरा पेट वेट खराब हो रहा है, मैं नहीं चाहता पेट खराब हो जाए। कितना लेफ्ट है यहाँ से? इधर से आगे से लेफ्ट। ओके ठीक है। आगे से लेफ्ट है ना?